अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। 321 फैज़ान ख़ान। आज मैं मौजूद हूँ हुसैनाबाद जो कि फूड स्टेट है कराची का, बहुत ज़बरदस्त। और आज मैं मौजूद हूँ एक यूनिक जगह पे, कॉर्न डॉग। जी आप ये देख सकते हैं, माशाल्लाह क्या लज्जत है। पाकिस्तान में पहली बार इसको लॉन्च किया हमने, और इसके अंदर चेडर चीज़, मोज़रेला चीज़, चिकन सॉसेज और चिकन स्लाइस, 4 चीज़ ऐड होती हैं। कितने का है ये कॉर्न डॉग? सर इसकी ईच प्राइस 350 से लेकर 400 रुपये तक है। ये देखें भाई, अब ये इस पे ये चेक करें भाई, माशाल्लाह बहुत हेवी कुछ बनाया जा रहा है। 50 ब्लॉग्स और 12 मॉर्निंग शो के साथ। ये क्या है? अच्छा ये हॉट डॉग है। ये हॉट डॉग है, इसके अंदर मोज़रेला चीज़ और चिकन सॉसेज है, और फिर इसके ऊपर चिकन स्लाइस के बाद चेडर चीज़ रैप कर दी गई है, और इसमें हम अमेरिका बटर लगाएंगे। ये देख सकते हैं आप, माशाल्लाह माशाल्लाह। इस पे बहुत सारे प्राइस लिखे हुए हैं और सब अलग अलग चीज़ें हैं। आप चेक कर सकते हैं, पहले चिकन लगाया है इन्होंने, ज़बरदस्त यार, बड़ा लजीज होने वाला है ये लग रहा है, और खाने में बहुत मज़ा आने वाला है। ये भाई देखें आप, माशाल्लाह कितनी स्पीड से ये काम कर रहे हैं। इन्होंने पहले चिकन लगाया, क्रॉन लगाया, अब इसके ऊपर चीज़ लगा रहे हैं, और ये देखें भाई, अब इसको कोडिंग कर रहे हैं। ये कोडिंग मुकम्मल हुई, अब इस पे लगा रहे हैं पटाटो यानी आलू। देख सकते हैं आप कैसे आलू लगा रहे हैं इस पे। तो भाई बहुत हेवी है ये, पर ये है बहुत ज़बरदस्त, एक बंदा आराम से खा सकता है। ये इस पर एक और कोडिंग करके उसको डाल दिया। ज़बरदस्त यार, ये कोई यूनिक चीज़ है बिल्कुल। जब भी मैंने कहा आप लोगों को शेयर करूं। ये देखें, मोज़रेला चीज़ वगैरह सब डल रही है इसके ऊपर। इसको ट्राई करते हैं, फिर आपको बताते हैं कैसी है। ओह माय गॉड यार, ये देखो यार, ज़बरदस्त क्या चीज़ है यार। यमी, और टेस्ट भी बहुत आला है दोस्तों। तो आप लोग यहाँ आएँ, विज़िट करें। बहुत ज़बरदस्त चीज़ बन रही है, बहुत यूनिक चीज़ बन रही है। और ये इसके साथ इनका एक सॉस है जो स्पाइसी खाने वाले दोस्त हैं उनके लिए, और आप चेक कर सकते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह क्या ज़बरदस्त ये जो चीज़ है ना यार, ऑसम यार। चलो अल्लाह हाफिज़।